विथ एन अनदर वीडियो। और आज मैं बनाने वाला हूँ मक्के। इसे बनाना बहुत इजी है और ये सिर्फ 2 मिनट में बन जाता है। सो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे बनता है। और अब से जो मेरी हर वीडियो होगी उसमें मैं जो भी आइटम यूज़ करने वाला हूँ उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप वहाँ से जाके इसे परचेस भी कर सकते हो। फ्रेंड्स, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो ये है एक मग, मैदा, मेजरिंग स्पून, शुगर, ये है मिल्क और मलाई दोनों है, ये कोको पाउडर, ड्रिंकिंग चॉकलेट, बेकिंग पाउडर, सोडा एंड बटर। सो पहले हम लेंगे मैदा। ऐसे हम 4 स्पून लेंगे। सो हम अभी लेंगे 4 टेबल स्पून शुगर। हम लेंगे 1 टेबल स्पून कोको पाउडर। अब हम लेंगे थोड़ा सा ड्रिंकिंग चॉकलेट। सो अब हम लेंगे 1/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर। सो अब हम लेंगे 1 पिंच खाने वाला सोडा। अब हम इसमें हाफ स्पून बटर ऐड कर लेंगे। मिल्क और मलाई, अगर आपके पास क्रीम ना हो तो ये मलाई भी यूज़ कर सकते हो आप। पूरा ऐड कर लेंगे। धीरे धीरे इसमें मिल्क ऐड करेंगे और स्मूथली इसे मिक्स कर लेंगे। ये कुछ ऐसा बैटर रेडी हो जाएगा आपका, देख सकते हो आप, बहुत ग्लॉसी है। सो कुछ ऐसा डार्क बैटर बनेगा आपका। अभी हम इसे ओवन में रख देंगे, 1 मिनट के लिए इसे बेक होने देंगे। अब हम इसे निकाल लेंगे। एकदम परफेक्टली बेक हो चुका है। सो अब ये रेडी हो चुका है, तो अभी हम इसकी गार्निशिंग कर लेंगे। इसके लिए ये थोड़ी शुगर ऐड करेंगे ऊपर, और ये कलरफुल बॉल्स, स्प्रिंकलर्स। सो
ये हमारा रेडी हो चुका। आप इसे 2 मिनट में ही बना सकते हो, वो भी इजीली घर पे। गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और नीचे जो लाल वाला बटन है उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो उधर भी आप फॉलो कर सकते हो @dv_food_diaries। थैंक यू।